अरे इस भूत लोक में भी मुझे कोई आराम से सोने नहीं देता। अरे थकेला तुम। कछुआ चाचा ये भूत बॉस की अंगूठी है। अगर आपने इसे चिपका दिया ना तो भूत बॉस मुझे छुट्टी दे देंगे। हाँ। तो तुम्हें चाहिए छुट्टी और मुझे चाहिए ये अंगूठी। चलो डाल दो इस ग्लास में। अरे थकेला तुम इतने परेशान क्यों दिख रहे हो? अरे क्या बताओ, मैंने भूत बॉस की अंगूठी कछुए चाचा को चमकाने के लिए दी थी, पर ये तो अपने शेल से बाहर ही नहीं निकल रहा है। आज मेरा डांस नहीं बल्कि खेलने का मूड है। अगर तुम्हें अंगूठी चाहिए तो तुम्हें खरगोश बनकर मुझे रेस में हराना होगा, समझे? रेस और वो भी कछुए से। शर्त मंजूर है। अब आएगा मजा। रेडी स्टेडी